हर रोज बहुत सारे तोते गांव की नदी में नहाने आते थे। ये देखकर एक शिकारी ने सोचा कि अगर इन तोतों को पकड़ लूं तो अच्छा पैसा कमा सकता हूं। अगले दिन उसने नदी के पास जाल बिछाया और छिपकर बैठ गया। थोड़ी देर बाद जैसे ही सारे तोते नहाने आए वो जाल में फंस गए। शिकारी खुशी से दौड़ा, लेकिन तभी कुछ ऐसा हुआ जिसकी किसी ने कल्पना भी नहीं की थी। सारे तोते घबराने की बजाय शांत रहे और फिर मिलकर एक साथ पंख फैलाए और पूरा जाल उठाकर आसमान में उड़ गए। शिकारी हैरान रह गया और रोते हुए बोला, ये सारे होशियार तोता के लिए सब्सक्राइब लाइक तो करना चाहिए।